हेलो बच्चों, वेलकम बैक। आज मैंने आपके लिए एक रिवीजन वर्कशीट तैयार की है। मैंने आपको एफ लेटर तक करा दिया है। अब हम एक बार ए टू एफ रिवाइज करेंगे। यहाँ मैंने डॉटेड अल्फ़ाबेट बनाए हैं और हम इन पे ट्रेस करेंगे। तो हम अपने कलर्स मंगा लेते हैं। वाओ, आज मैं ये अलग कलर यूज़ करने वाली हूँ। और पहले हम कलर्स नेम करेंगे। लाइट पिंक कलर, डार्क पिंक कलर, येलो कलर, ऑरेंज कलर, रेड कलर, ब्लैक कलर, वॉयलेट कलर, ब्लू कलर, स्काई ब्लू कलर, डार्क ग्रीन कलर, लाइट ग्रीन कलर, ब्राउन कलर, सिल्वर कलर एंड लास्ट वन इज वाइट कलर। हमने अपने कलर्स नेम रिवाइज कर लिए हैं। अब हम अल्फाबेट को ट्रेस करेंगे। ये हम इसको ऐसे ट्रेस करेंगे। ये क्या है? A is for apple. And red color. B. B is for ball. और B का फोनिक साउंड क्या होता है? ब. B, ब. C. C का फोनिक साउंड क. C, क. C का cat. Pink color and this one light blue color. D and D, dog. D का फोनिक साउंड क्या होता है? ड. D is for dog. और बच्चों, मैं यहाँ आपको सिर्फ एक एक वर्ड बता रही हूँ, लेकिन मैंने आपको बहुत सारे वर्ड कराए हुए हैं। एक लेटर से रिलेटेड बहुत सारे वर्ड्स कराए हुए हैं, तो आपको उन्हें भी रिवाइज जरूर करना है। येलो कलर E. E, is for elephant. And this is black color F. F for fish. हमने लेटर्स को ट्रेस कर लिया है। अब मैं आपको इन लेटर्स के साथ पिक्चर्स भी ड्रॉ करके बताऊंगी। A, एप्पल। हम इजी से इजी पिक्चर ड्रॉ करेंगे। A, एप्पल। एप्पल यानी सेब। B, बॉल। और बॉल क्या होती है? गेंद। C का कैट। और कैट को हम क्या बोलते हैं? बिल्ली। D, यहाँ मैं छोटी सी डक बना देती हूँ। E, egg. F for fish. एक बार फिर से देखते हैं। A, एप्पल। B, बॉल। C का कैट। और C का कार। D, डक। E, एग। और एलिफेंट भी। F, फिश। तो हमने अपने लेटर्स को रिवाइज कर लिया है। तो बच्चों, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।